Good morning, students. I hope you all are good. Today is your English class and we will do a rhyme today. First, I'll sing the rhyme. Rhyme name is Farm Animals. Farm Animals. Farm में हम किन एनिमल्स को रखते हैं जिनको हम घर में रख सकते हैं, लाइक हॉर्स, काओ, बफेलो, गोट, hen, रैबिट, डक। ये सब क्या होते हैं? फार्म एनिमल्स होते हैं। इनको हम घर में पाल सकते हैं। काओ एंड बफेलो से हमें मिल्क मिलता है। मिल्क से हमें बहुत सी चीज़ें मिलती हैं, लाइक कर्ड, पनीर एंड बटर एंड मैनी मोर थिंग्स विच इज़ गुड फॉर योर हेल्थ। एंड सब लोगों को मिल्क डेली पीना चाहिए, क्योंकि आप सब बच्चे तभी स्ट्रांग होंगे जब आप डेली मिल्क पियेंगे एंड मिल्क से बनी चीज़ें खाएंगे। सो यू शुड हैव इट डेली। एंड एग्स भी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। आप स्ट्रांग बनते हो। सो फर्स्ट आई सिंग द राइम। मोमो वाइट काउ, डू यू हैव मिल्क फॉर मी? यस मैम, यस मैम, इट्स टेस्टी एंड यमी। क्लक क्लक लिटिल hen, have you laid eggs? Yes, missy, as many as your legs. So this is a poem about cow and hen. Momo white cow. वाइट का मतलब क्या होता है? वाइट का मतलब होता है सफ़ेद। काऊ के कई कलर होते हैं, वाइट भी होती है, ब्राउन भी होती है, ब्लैक भी होती है। सो यहाँ पे काऊ का कौन सा कलर है? वाइट। डू यू हैव मिल्क फॉर मी? यहाँ पे काऊ से पूछा जा रहा है क्या आपके पास मिल्क है? सो काऊ इज सेइंग यस मैम, यस मैम, इट्स टेस्टी एंड यमी। टेस्टी एंड यमी, जो चीज़ हमें बहुत अच्छी लगती है खाने में, हम उसके लिए बोलते हैं ना इट्स यमी, इट्स टेस्टी। सो वो कह रही है कि यस मैम, आई हैव मिल्क एंड इट्स टेस्टी एंड यमी। क्लक क्लक लिटिल hen। लिटिल का मतलब होता है छोटी। hen मुर्गी को बोलते हैं hen। हैव यू लेड एग्स, यानी आज आपके पास एग्स हैं। सो hen क्या बोलती है? यस मिसी, एज मैनी एज योर लेग्स, यानी कि मेरे पास बहुत सारे एग्स हैं। सो वंस अगेन आई sing a rhyme. Mo white cow, do you have milk for me? Yes ma'am, it's tasty and yummy. Cluck cluck little hen, have you laid eggs? Yes missy, as many as your legs. So all of you read this poem and learn this and be at home. Thank you.